दोस्तों ये आदमी इधर फोन पर बात कर रहा होता है और तभी दो शातिर चोर चुपके से इस आदमी के पैर के साथ गाड़ी के पहिया में बांध देता है। फिर फोन पर कहता है, मैं तो अपना काम ठीक से किया, तू ऊपर से तैयार रहना। फिर यह लोग बाहर आकर इसको थप्पड़ मार के इसका मोबाइल और पैसा छीन लेता है। फिर यह इन लोगों के पीछे भागने लगता है और तभी गिर जाता है। फिर यह जैसे तैसे रस्सी को खोलकर इन लोगों को पकड़ने लगता है और तभी ऊपर से एक आदमी इसके गाड़ी पर कीचड़ डाल देता है और यह लोग भाग जाता है। फिर यह आदमी भी उन लोगों के पीछा करने लगता है और तभी यह दोनों बूढ़ा आदमी बन के इस तरफ आने लगता है और तभी यह पूछता है, बाबा जी आप इधर दो आदमी को भागते हुए देखा क्या? फिर ये कहता है, नहीं बेटा, मैं इधर किसी दो गधे को खाते हुए नहीं देखा। फिर ये आदमी चला जाता है और तभी ये लोग अपना दाढ़ी मूंछ हटाकर भाग जाता है। फिर दूसरे दिन ये लोग फिर से किसी आदमी का पैर को बंध रहा होता है और तभी ये आदमी इन लोगों को देख लेता है। फिर ये आदमी भी इसको पकड़ लेता है। दोस्तों आगे जो इन लोगों के साथ होता है उसे देखने से पहले इस वीडियो को लाइक करके हमारा चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों फिर ये लोग कहता है, हम लोग कोई चोरी नहीं किया, हमारा बस हमसे चोरी करवा रहा है और ये हमारा बॉस है। फिर इस आदमी को सभी ने मिलकर पिटता है।